क्या आपने कभी सोचा है कि एक छोटी बिल्ली जादुई बगीचे में जाकर सबको हैरान कर सकती है? ये कहानी है मेम की, जो सीखने वाली है शौक और जिज्ञासा का सही मतलब। एक छोटे से गांव में एक बिल्ली रहती थी जिसका नाम था मेम। मेम बहुत शरारती और जिज्ञासु थी, हमेशा नई चीजें देखने के लिए इधर उधर जाती रहती। एक दिन मेम ने गांव के किनारे एक छोटा सा जादुई बगीचा देखा। बगीचे में फूल खुद बोलते थे और छोटे छोटे तितलियां रंगीन रोशनी छोड़ती थी। मेम ने कदम रखा और तुरंत ही एक तितली उसके कंधे पर बैठ गई। हम तुम्हें बगीचे के रहस्य दिखाएंगे, लेकिन तुम्हें वादा करना होगा कि तुम कभी शरारत नहीं करोगी। रोज मेम वहां जाती और हर दिन कुछ नया सीखती और गांव के बच्चों को भी बगीचे की जादुई कहानी सुनाती। आखिरकार मेम ने सीखा कि जिज्ञासा अच्छी है, लेकिन जिम्मेदारी के साथ। शौक और जिज्ञासा अच्छी चीजें हैं, लेकिन हमेशा अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें।